कई बार वायरल बैक्टीरिया इन्फेक्शन या एलर्जी होने पर आपको सूखी खांसी आने लग जाती है। यह सिरप आपको सूखी खांसी से राहत देता है। इस सिरप में क्लोरफेनायरामाइन मलीट और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड कंपोजिशन पाए जाते हैं। इस सिरप में क्लोरफेनायरामाइन मलीट एक एंटी एलर्जी कंपोजिशन है। यह केमिकल मैसेंजर हिस्टामाइन के इफेक्ट को ब्लॉक कर देता है। इससे आपको एलर्जिक रिएक्शन से राहत मिल जाती है। वहीं डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड कंपोजिशन कफ से राहत देता है। यह ब्रेन के कफ सेंटर पर काम करता है, जिससे आपको सूखी खांसी से राहत मिलती है।